साथियों, हमारी पड़ोसन राधा हमसे इतना जलने लगी है कि वो आज हमारे घर आती है और माँ से कहती है, तुम दोनों माँ बेटी बहुत आर्टिस्ट बनती हो, आज तुम मेरे सामने 16वीं शताब्दी का रसोई घर बनाकर दिखाओ, तब मैं जानूं कि तुम कलाकार हो। तो माँ कहती है कि बेटा, आज हमारी इज्जत का सवाल है। वैसे तो रोज ये पूरे मोहल्ले में हमारी बुराई करती रहती है और आज घर आ गई तो माँ गुस्से में आकर लग जाती है। रसोई घर बनाने में माँ और मैं सबसे पहले हमारे खेत से मिट्टी लेकर आते हैं, फिर उसको पानी देखकर इग्नोर मत करना। मैं तेरे माँ बाप की उम्र 10 साल बढ़ा दूंगी। बस तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी जरूर लिख। लास्ट माई माँ ने क्या मस्त रसोई घर बना दिया।